हेलो गाइस, वेलकम टू फाइव कैमलो। आज गाइस हम बात करेंगे नेचर ऑफ CX बॉन्ड इन एल्काइल हैलाइड्स। तो यहाँ पे हमें क्या पढ़ना है गाइस, अगर मैं आपको अच्छे से बताऊँ, मेनली कार्बन और जो हैलोजन के बीच का, यहाँ पे हैलोजन मेंबर के बीच का बॉन्ड होगा, उसका नेचर क्या है, आज हम ये पढ़ेंगे एल्काइल हैलाइड्स के अंदर। जैसे आपके पास भाई कोई भी एल्काइल हैलाइड है, आप यहाँ पे कोई भी एल्काइल हैलाइड ले सकते हो। जैसे आपके पास यहाँ पे C, आप इसे ले लो ब्रोमीन, और यहाँ पे आपका H और H, ये आपका क्या है बच्चों, मिथाइल ब्रोमाइड। ये आपका मिथाइल ब्रोमाइड, ये आपका एक एल्काइल हैलाइड है। इसके अंदर हमें किसके बात करनी है, किसके बॉन्ड के नेचर के बारे में बात करनी है, जो कार्बन और हैलोजन मेंबर के बीच का बॉन्ड है, इसके बारे में, इसका नेचर क्या है। यूँ तो यहाँ पे और भी बॉन्ड है हाइड्रोजन और कार्बन के बीच के, लेकिन हमें किसके बारे में बात करनी है, सिर्फ नेचर ऑफ कार्बन और हैलोजन मेंबर। हैलोजन मेंबर को आपको पता है किससे रिप्रेजेंट कर देते हैं, एक्स से। एक्स आपका फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन में से कुछ भी हो सकता है। सो यहाँ पे हम इसके बॉन्ड के बारे में बात करेंगे अच्छे से यहाँ पे गाइस। ओके, सो आप यहाँ पे आपने देखना है अच्छे से। आपका एक मान लो गया भाई गाइस, यहाँ पे कार्बन, ये कार्बन हो गया। कार्बन 4 बॉन्ड बना सकता है, 1 2 3, और एक बॉन्ड मान लो इसने बना रखा है हाइड्रोजन मेंबर से। यहाँ पे तो आप कुछ भी कनेक्ट कर सकते हो, हाइड्रोजन मिथाइल ग्रुप वगैरह। सो हमने यहाँ पे बना दिया। अब एक्स आपका क्या है, हेलो मेंबर। एक्स आपका कौन कौन हो सकता है, अगर हम यहाँ पे लिख दें, फ्लोरीन, ब्रोमीन, क्लोरीन, आयोडीन, इनमें से कुछ भी हो सकता है। चलो मैं इधर लिख दे रहा हूँ, एक्स आपका फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन में से कुछ भी हो सकता है। अब आपको पता है इन सारे जो चारों मेंबर हैं, आपके 17th ग्रुप के मेंबर हैं, कौन कौन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। इनकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों, इलेक्ट्रॉन खींचने की जो टेंडेंसी होती है, जो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, उसे खींचने की टेंडेंसी बहुत ज़्यादा होती है किनकी, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, हैलोजेंस की। तो इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, अपनी तरफ खींचने की टेंडेंसी रखते हैं। अब ये क्या आपका बॉन्ड बना हुआ है, बॉन्ड पेयर है, बॉन्ड पेयर बोलते हैं शेयर्ड पेयर। इस शेयर्ड पेयर के अंदर क्या है, एक इलेक्ट्रॉन किसका है यहाँ पे गाइस, भाई सिंगल बॉन्ड का मतलब क्या है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे कार्बन का और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे किसका है, हैलोजन मेंबर का है। अब हैलोजन मेंबर की टेंडेंसी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की। इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है बहुत ज्यादा, तो अब इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ कौन खींच के रखेगा, हैलोजन मेंबर। अब ये अपनी तरफ जब इलेक्ट्रॉन को खींचेगा तो इसके ऊपर यहाँ पे क्या आ जाएगा, पार्शियली नेगेटिव चार्ज, ये डेल्टा है, इसे क्या बोलते हैं, डेल्टा। और इस पे क्या आ जाएगा, पार्शियली पॉजिटिव चार्ज। इसने इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ, ऐसे नहीं सारे के सारे इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ ले लिए। पार्शियली का मतलब क्या है, छोटा सा चार्ज इसके ऊपर जनरेट हो चुका है अब नेगेटिव, क्योंकि जिस साइड इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो जाएंगे, इलेक्ट्रॉन का नेचर आपको पता है नेगेटिव होता है, जिस साइड नेगेटिव चीज शिफ्ट हो जाती है वहां पे कैसा नेचर आ जाएगा, यानी कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव। सो इस बॉन्ड पे जो शेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन का अपनी तरफ ज्यादा कौन खींच के रखेगा, हैलोजन मेंबर, यानी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, वो तो कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। तो जब अपनी तरफ खींच के रखेगा तो यहाँ पे चार्ज जनरेट हो गई, इसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव और इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव कार्बन के ऊपर, क्योंकि ये बॉन्ड किस तरफ ज्यादा शिफ्ट हो चुका है, इसके इलेक्ट्रॉन, इस बॉन्ड के अंदर के जो इलेक्ट्रॉन है किस तरफ, इलेक्ट्रॉन क्लाउड, इसे क्या बोलते हैं जनरली, इलेक्ट्रॉन क्लाउड। तो इलेक्ट्रॉन्स किस तरफ ज्यादा शिफ्ट हो चुके हैं, इसकी तरफ, इस तरफ पार्शियल नेगेटिव और इस तरफ पार्शियली पॉजिटिव। और इसका रीजन क्या है, क्योंकि जो यहाँ पे हैलोजन मेंबर है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, बहुत ज्यादा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ड्यू टू, यहाँ पे मैं इसका रीजन लिख दूँ, ड्यू टू हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, बहुत ज़्यादा। ओके गाइस, ड्यू टू हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, हैलोजन मेंबर की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पे क्या आगे चार्ज जनरेट हो चुके हैं। अब यहाँ पे जब चार्ज जनरेट हो चुके हैं गाइस, अगर आप इसे अच्छे से देख रहे हो तो यहाँ पे 2 चार्ज जनरेट हुए हैं, तो ये क्या बन गया, डाइपोल। डाइपोल ना आपने सारे बच्चों ने फिजिक्स में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो आप यहाँ पे पढ़ लो भाई। डाइपोल का मतलब क्या है, एक पॉजिटिव चार्ज इधर है, उतना ही सेम चार्ज इधर नेगेटिव पैदा हुआ, तो ये क्या बन गया, डाइपोल। ये क्या बन चुका गाइस अब, डाइपोल। डाइपोल, डाई का मतलब 2, पोल यहाँ पे किसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, चार्ज को। 2 इक्वल और अपोजिट चार्ज यहाँ पे पैदा हो चुके हैं, और जिनके बीच में कुछ फिक्स डिस्टेंस भी है, क्या इनके बीच का डिस्टेंस है। ओके गाइस, और ये जो डिस्टेंस है किसके बराबर है, आपका बॉन्ड लेंथ के। भाई बॉन्ड लेंथ है नहीं, ये क्या बॉन्ड लेंथ। सो ये आपका क्या बन गया, डाइपोल बन गया। यहाँ पे क्या जनरेट हो गया, डाइपोल जनरेट हो चुका है। और ये किस कारण से हुआ है, क्योंकि हैलोजन मेंबर की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, ज्यादा होती है एज कम्पेयर टू कार्बन, ड्यू टू हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ हैलोजन मेंबर्स। यहाँ पे आप लिख भी सकते हो ऑफ एक्स मतलब हेलो मेंबर्स, ठीक है, ड्यू टू हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ हैलोजेंस। किससे ज्यादा होगी बच्चों, देन कार्बन से ज्यादा, आप यहाँ पे लिख भी सकते हो। तो यहाँ तक आप समझ भी चुके होंगे, डाइपोल मतलब 2 चार्ज यहाँ पे बन चुके हैं। अब इसके बाद हम आगे बात करेंगे गाइस, यहाँ पे आप बिल्कुल अच्छे से समझ गए हो। तो यहाँ पे आपका जो अच्छे से, और जो आपको अच्छे से समझनी बात, अब एक्स है जो हमारा, एक्स की तरफ इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो चुके हैं, यानी इलेक्ट्रॉन इस तरफ आ गए, तो एक्स तो क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसी हो गया। और जो हमारा कार्बन है क्या, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मतलब इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ शिफ्ट हो गए, तो एक्स यहाँ पे आपका क्या हो चुका है, इलेक्ट्रॉन रिच। मैं नहीं चाहता आपको किसी भी चीज़ में कन्फ्यूजन है, इलेक्ट्रॉन रिच,
इलेक्ट्रॉन रिच हो गया, और ये आपका क्या हो गया, कार्बन हो गया यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट यानी इसके पास इलेक्ट्रॉन क्या होगी, कमी होगी, इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट। सो इलेक्ट्रॉन रिच हो चुका है, और यहाँ तक कि आपको कहानी पूरी समझ में आ गई, और ये बन गया डाइपोल आपका। अब इसके बाद हम बात करेंगे आगे डाइपोल मोमेंट के बारे में। अब अगर हमें डाइपोल की यानी जो इलेक्ट्रो डाइपोल यहाँ पे बना है, इलेक्ट्रिक डाइपोल यहाँ पे बन चुका है, इसकी जो स्ट्रेंथ है, अगर हम इसकी स्ट्रेंथ पता करना चाहते हैं कि भाई ये कितना मजबूत है, ठीक है। अब आपका जो बॉन्ड हो चुका है यहाँ पे डाइपोल, और एक चीज़ और बता दूँ, ये बॉन्ड कैसे हो गया, पोलर बॉन्ड। आपका कोवेलेंट बॉन्ड नॉन पोलर होता है, पोलर भी होता है। पोलर मतलब यहाँ पे चार्ज जनरेट हो चुके हैं, तो एक ऐसा बॉन्ड है पोलर बॉन्ड। यहाँ पे जो बॉन्ड है इस बार ये कैसा बॉन्ड है, यहाँ पे जो CX बॉन्ड है, CX बॉन्ड इज पोलर, CX बॉन्ड इज CX बॉन्ड इज पोलर। CX बॉन्ड कैसा है बच्चों, यहाँ पे पोलर इन एल्काइल हैलाइड्स RX। CX बॉन्ड आपका कैसा होगा, पोलर। तो आपको इसका अच्छे से नेचर पता चल चुका है, इसका नेचर कैसा होगा, पोलर। पोलर का मतलब चार्ज जनरेट होना। अब हमें से जो पोलर बॉन्ड यहाँ पे पोलैरिटी बन चुकी है, यानी ये जो डाइपोल बन चुका है, अगर इसे की हमें स्ट्रेंथ पता करनी है, स्ट्रेंथ पता करने के लिए हम किस टर्म का यूज करते हैं, डाइपोल मोमेंट का। डाइपोल मोमेंट का। अब डाइपोल मोमेंट का काम क्या है गाइज, आपको यहाँ पे मैं अच्छे से बताऊंगा। डाइपोल मोमेंट हमें क्या बताता है, स्ट्रेंथ ऑफ डाइपोल, यानी जो आपका डाइपोल है इसकी स्ट्रेंथ कितनी है। भाई अगर यहाँ पे दो, अगर चलो मान लो मैं आपको समझाऊंगा बिल्कुल अच्छी सी भाषा में। भाई एक केस में तो मान लो यहाँ पे कौन है, आपका फ्लोरीन जुड़ा हुआ है, डेल्टा नेगेटिव डेल्टा पॉजिटिव। और एक केस में मान लो आपका जुड़ा है यहाँ पे बच्चों, आपका ब्रोमीन जुड़ा हुआ है, डेल्टा नेगेटिव डेल्टा पॉजिटिव। अब आपको बताना भाई यहाँ तो डाइपोल तो दोनों केस में बन चुका है कि कौन सा डाइपोल ज्यादा वो है, यानी कौन सा बॉन्ड ज्यादा पोलर है। भाई बॉन्ड तो दोनों केस में पोलर है, ये भी पोलर है, ये पोलर है। समझ रहे हो बात को, नहीं अच्छे से बिल्कुल बात को अच्छे से समझने की कोशिश करो। भाई बॉन्ड ये पोलर है, पोलर का मतलब चार्ज जनरेट होना, और चार्ज जनरेट किस वजह से है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती क्या है, शेड पे इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच के रखना, और अपनी तरफ कौन खींच के रखते हैं, हैलोजन मेंबर, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है। तो उसी चीज को यहाँ पे आप समझने की कोशिश करो, बॉन्ड पोलर है यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, ये बात तो क्लियर। लेकिन इनमें आपस में मान लो टक्कर होनी शुरू हो जाए, भाई ये बोलना शुरू कर दे मेरा बॉन्ड ज्यादा पोलर है, अब ये बोलेगा मेरा ज्यादा पोलर है, तो उसे हम कैसे डिसाइड करेंगे। उसे डिसाइड करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, डाइपोल मोमेंट का। डाइपोल मोमेंट हम बताता है कितनी बॉन्ड की पोलैरिटी है, ठीक है। स्ट्रेंथ बताता है डाइपोल की स्ट्रेंथ क्या है। डाइपोल मतलब दो इक्वल और अपोजिट चार्ज का पैदा होना और कुछ डिस्टेंस पे। सो ये आपका डाइपोल मोमेंट। अब डाइपोल मोमेंट को हम डिनोट करते हैं म्यू से, ये आपका क्या है म्यू, और ये किसके इक्वल होता है, आपका चार्ज इनटू डी। डी आपका क्या है यहाँ पे गाइस, बॉन्ड लेंथ। डी आपकी क्या होगी, बॉन्ड लेंथ। यहाँ पे किसके इक्वल होगी, बॉन्ड लेंथ के। और बॉन्ड लेंथ आपका किसके इक्वल होता है, भाई चार्ज के बीच का सेपरेशन कितना है, चार्ज के बीच का सेपरेशन, और क्यों यहाँ पे चार्ज जो जनरेट हुआ है। अब इसे डिसाइड करने के लिए, अब मान लो एक बार तो यहाँ पे भाई CF है, एक बार CBr हो गया। अच्छा अब मैं यहाँ पे लिखना अगर शुरू करूँ गाइज, भाई जैसे CF हो गया, CBr हो गया, और यहाँ पे आपका क्या क्या हो सकता है। अब यहाँ पे जो आपका मेन है, जो NCERT में बहुत ज़्यादा अच्छे से बताया गया है, जो आपको अच्छे से समझना है कि किसके केस में ज़्यादा पोलैरिटी होगी, यानी कौन सा बॉन्ड ज़्यादा पोलर होगा, ठीक है। तो अब वो कैसे डिसाइड करोगे, यहाँ पे मैं अगर आपको बताऊँगा इस, जैसे आप यहाँ पे एग्जाम्पल ले लो इस क्वेश्चन का। यहाँ पे आपके दिया गया है, मान लो CH3F यानी फ्लोरीन, CH3F। यहाँ पे कार्बन के बीच का बॉन्ड किसके साथ बना, कार्बन और फ्लोरीन के बीच का बॉन्ड है। यहाँ पे गाइस आपको इन्हें नहीं देखना, चलो मैं ऐसे बना दूँ कभी आप इसमें कंफ्यूज हो जाओ। यहाँ पे देखना आप ध्यान से, CH3 और यहाँ पे कौन जुड़ा है, फ्लोरीन। फिर इसके बाद CH3 और यहाँ पे जुड़ा आपका मान लो क्लोरीन, फ्लोरीन क्लोरीन। फिर इसके बाद CH3 और इसके बाद कौन जुड़ा है, ब्रोमीन, और CH3F सॉरी आयोडीन। अब ये आपके चार केस हैं, इस बार कार्बन फ्लोरीन, कार्बन क्लोरीन, कार्बन ब्रोमीन, कार्बन आयोडीन। अब आपने बताने पे ज्यादा पोलर कौन सा बॉन्ड है, उसे कौन डिसाइड करेगा, डाइपोल मोमेंट। अब डाइपोल मोमेंट यहाँ पे किस किस चीज पे डिपेंड करेगा, अगर आप ध्यान से देखो तो चार्ज इनटू डी। ध्यान से समझना है आपको भाई, खाली ना तो डाइपोल मोमेंट क्यू पे डिपेंड कर रहा, ना तो खाली डी पे, दोनों के प्रोडक्ट पे। जितनी बड़ी इनकी मल्टीप्लाई उतना ही बड़ा क्या आएगा आपका डाइपोल मोमेंट, ठीक है। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। तो जिस केस में आपका डाइपोल मोमेंट सॉरी बॉन्ड लेंथ इनटू चार्ज का प्रोडक्ट बढ़ाएगा, वहां पे आपका डाइपोल मोमेंट क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। सो डाइपोल मोमेंट आपका अगर गाइज यहाँ पे मैं लिखूँ, यहाँ पे डाइपोल मोमेंट आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है बॉन्ड लेंथ के, डी यहाँ पे आपकी बॉन्ड लेंथ दिखा रहा है। और डाइपोल मोमेंट दूसरा पहला फैक्टर तो हो गया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आपका चार्ज की। और चार्ज किस पे डिपेंड कर रहा है आपका गाइस, चार्ज डिपेंड कर रहा है यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे,
ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी शॉर्ट में लिख दें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, क्योंकि जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी उतना ज़्यादा क्या होगा, इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा, और जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा उतना ज़्यादा क्या पैदा होगा, चार्ज पैदा होगा। ध्यान से सुनने की कोशिश करो भाई, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी ज़्यादा होगी उतना इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेंगे यानी पुल करेंगे, इलेक्ट्रॉन ज़्यादा शिफ्ट होंगे, और जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होंगे उतना ज़्यादा क्या होंगे, चार्ज जनरेट होगा। तो चार्ज तो यानी सीधा आप समझ चुके होंगे, चार्ज तो किस पे डिपेंड कर रहा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा किसकी होगी इन चारों के अंदर, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यहाँ पे सबसे ज़्यादा किस केस में होगी, फ्लोरीन के केस में। फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है आपकी, मैं आपको बता दूँ, आपको याद रखनी है, ये होती है, इसका नंबर होता है 4, आपसे याद रख सकते हैं अगर हम नंबर वाइज बात करें। वैसे सबसे ज़्यादा जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है ना पूरे पीरियोडिक टेबल के अंदर, वो सबसे ज़्यादा फ्लोरीन की होती है। फ्लोरीन पे से कोई ऐसा नहीं है पूरे पीरियोडिक टेबल के अंदर जो इस पे से इलेक्ट्रॉन छीन सके। तो यहाँ पे फ्लोरीन की 4 होगी, क्लोरीन की होती है आपकी 3, और इसके बाद आपका आया ब्रोमीन, ब्रोमीन की होती है आपकी बच्चों 2.8, और इसके बाद आयोडीन, आयोडीन तो बेचारा बच्चा है, इसकी सबसे कम होती है, इसकी होती है आपकी 2.5। सो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी है, फ्लोरीन की। तो जब सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन की है तो किस केस में सबसे ज़्यादा चार्ज पैदा होगा, डेल्टा नेगेटिव पॉजिटिव। मैं आप ऐसे बना रहा हूँ जिससे आपको समझ में आ जाए एकदम से, कोई भी दिक्कत ना आए। इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ से पुल, यार ये दिखा रहा है कि इलेक्ट्रॉन कौन खींच रहा है अपनी तरफ, ब्रोमीन, और यहाँ पे डेल्टा नेगेटिव डेल्टा पॉजिटिव। सो यहाँ से आपको एक चीज़ तो समझ में आ चुकी होगी, सबसे ज़्यादा चार्ज किस केस में जनरेट होगा, फ्लोरीन केस में। सो आपको पता है म्यू यानी डाइपोल मोमेंट किस पे डिपेंड कर रहा है, चार्ज इनटू डिस्टेंस पे, बॉन्ड लेंथ पे। तो एक फैक्टर तो कौन जीत रहा है हर बार, फ्लोरीन। यहाँ पे इस फैक्टर के हिसाब से कौन जीत गया, फ्लोरीन, चार्ज के हिसाब से। लेकिन यहाँ पे गेम ऐसा नहीं है भाई, जैसे आप पढ़ लिया, आपने एक दिन अच्छे से पढ़ लिया ट्यूशन में जाके, लेकिन ट्यूशन में जाके तो आपने पढ़ लिया, आपकी जैसे पढ़ाई ना 2 चीज़ पे डिपेंड करती है। अगर हर बच्चे की अगर आप चेक करो, आपके टीचर पे, और घर जाके आपके टीचर भी क्या कर ले बेचारे, अगर घर जाके आपके रिविजन पे। तो आपने मान लो ट्यूशन में तो अच्छे से पढ़ लिया, चलो इस फैक्टर में आप जीत गए, आप सोचो कि बिल्कुल टॉपिक क्लियर हो चुका है, लेकिन घर जाके आप ना पढ़ो तो आप बिल्कुल जीरो रह जाओगे। वही बात है, यानी प्रोडक्ट भाई, जैसे आपका क्या होगी, ये आपकी स्टडी होगी, ये किस किस चीज़ पे डिपेंड है, ट्यूशन इनटू सेल्फ स्टडी। सेल्फ स्टडी 0 है, ट्यूशन आपका चाहे 100 हो बिल्कुल, तो क्या आएगा निकल के सिस्टम 0। समझ रहे हैं, तो दोनों प्रोडक्ट पे तो डिपेंड कर रही है आपकी स्टडी एक तरीके से। आपके मार्क्स, यहाँ पे आप मार्क्स लिख सकते हो। तो एग्जाम्पल आई होप बिल्कुल क्लियर कर रहा होगा आपको। मार्क्स आपके ट्यूशन इनटू ट्यूशन, या जो भी ट्यूशन का मतलब ये नहीं कि वैसे वाला ट्यूशन आप स्कूल में पढ़ते हो, आपके तो पता है भाई, इस पर भी ट्यूशन फीस लिखी रहती है। अरे तो इतना तो आपको पता होगा भाई, ट्यूशन फीस तो लिखी रहती है नहीं वहाँ पे। तो ट्यूशन का मतलब ये नहीं कि बस वैसे वाला ट्यूशन पढ़ना। तो अगर आप अच्छे से पढ़ लो चाहे कितना ही, अगर सेल्फ स्टडी 0 है तो प्रोडक्ट कितना आएगा, 0। तो वही चीज़ यहाँ पे अप्लाई हो रही है, दोनों को यहाँ पे बढ़ना पड़ेगा तभी आपका डाइपोल मोमेंट जीतेगा। सो आपकी बॉन्ड लेंथ इनटू चार्ज का मल्टीप्लिकेशन इन प्रोडक्ट बढ़ाना चाहिए। तो इस केस में क्या आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो चलो ज़्यादा होगी, ठीक है, यानी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब चार्ज सबसे ज़्यादा किस केस में आएगा, आपका फ्लोरीन केस में। ओके गाइस, फ्लोरीन केस में आपका क्या आएगा, सबसे ज़्यादा आएगा। तो चलो ये तो बात क्लियर होगी। अब दूसरा फैक्टर है आपका बॉन्ड लेंथ। अब बॉन्ड लेंथ सबसे ज़्यादा, बॉन्ड लेंथ मतलब ये जो यहाँ पे बॉन्ड लेंथ है, इसके केस में होती है गाइस ये 139 पिकोमीटर। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, इस केस में जो आपकी बॉन्ड लेंथ होती है 139 पिकोमीटर। पिकोमीटर यानी बहुत छोटा नंबर है, 10⁻12 में बहुत छोटे, जब एटम इतने छोटे नहीं, बॉन्ड लेंथ तो बहुत ज़्यादा शॉर्ट होगी। तो ये बॉन्ड लेंथ होगी, इस केस में होती है आपकी 178 पिकोमीटर। आपको याद नहीं करनी, मैं इसलिए लिख रहा हूँ जिससे आपको अच्छे से समझा पाऊँ। इसके बाद आपकी होती है गाइस यहाँ पे 193 पिकोमीटर, और इसके केस में होते हैं 214 पिकोमीटर। तो यहाँ पे दूसरे फैक्टर में, अगर दूसरे फैक्टर की बात करें राउंड 2 की, राउंड 1 में कौन जीत गया था, आपका फ्लोरीन, चार्ज के मैटर में। बस समझ रहे, बिल्कुल एंजॉय बनना होगा आपके दिमाग और आप समझने की कोशिश करोगे। तो चार्ज के हिसाब से फ्लोरीन जीत गया था फर्स्ट राउंड में, लेकिन सेकंड राउंड में कौन जीत रहा है, आयोडीन, ठीक है। लेकिन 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 अब अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो गाइस, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन की बहुत ज़्यादा है, और आयोडीन की बॉन्ड लेंथ भले ही ज़्यादा हो, लेकिन इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत कम है। इससे मैं देखो पूरा नंबर यहाँ से 4 से लेकर 2.5 पे कितना फर्क आया, लगभग 1.5 का फर्क है, 1.5 का ही तो डिफरेंस है। और बॉन्ड लेंथ भाई दो, ध्यान से समझने की कोशिश करो भाई, आपकी जो डाइपोल मोमेंट है किस पे डिपेंड कर रहा है, चार्ज इनटू डिस्टेंस यानी बॉन्ड लेंथ पे डिपेंड कर रहा है। अब बॉन्ड लेंथ तो इसकी ज़्यादा है, बच्चे क्या सोचेंगे एकदम से आयोडीन की 214। भाई एक बात इसे समझने की कोशिश करो, ये 10⁻12 यानी 10⁻12 पिकोमीटर का मतलब क्या होता है, 10⁻12 होता है नहीं मीटर में, यानी 0.0000214 है। और यहाँ पे कितना था 0.00000, बहुत सारी जीरो के बाद, ये इतनी जीरो तो मैंने वैसे लिखी, 10⁻12 मतलब बहुत सारी जीरो होंगी बीच में, 8 9 जीरो, तब जाके, और यहाँ पे क्या आएगा 8 9 जीरो के बाद आएगा आपका 139 पिकोमीटर आएगा जाके।
तो यहाँ पे क्या हुआ भाई, बॉन्ड लेंथ तो सिर्फ थोड़ी सी बढ़ रही है, ये तो पॉइंटों में नहीं, भाई पॉइंट में थोड़ी सी बढ़ गई बॉन्ड लेंथ। तो बच्चे आपके दिमाग में जो चल रहा है ना, उसका थोड़ा दिमाग का यूज करो। 139 से 214 हुआ, लेकिन ये क्या है, पिकोमीटर में। बॉन्ड लेंथ इतनी ज्यादा नहीं बढ़ी जितनी आप सोच रहे हैं, भाई पॉइंट ऑफ पिकोमीटर में थोड़ा बहुत बढ़ गया, लेकिन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस बहुत ज्यादा है। भाई तो पूरा नंबर गिरा, कितना गिरा यहाँ से यहाँ पे 1.5 का डिफरेंस है इसके बीच में, पूरा नंबर गिर रहा है। और यहाँ पे क्या है, सिर्फ थोड़ा सा बढ़ रहा है, 139 से लेकर 214। समझ रहे हैं बात को, आप कोशिश करो समझने की थोड़ी सी। मैं अगर यहाँ पे आपको हल्का सा दिखाऊं, बिल्कुल यहाँ पे भाई 139 पिकोमीटर का मतलब क्या है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और फिर इसके बाद 139 है, और दूसरी तरफ 0.1 2 3 4 5 6 7 8 9, फिर यहाँ पे क्या है 214। कितना सा नंबर बढ़ा, मामूली सा। और ये कितना ज्यादा बढ़ा, घटा एकदम से 1.5। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस बहुत ज्यादा है, यानी चार्ज का डिफरेंस तो बहुत ज्यादा होगा नहीं। तो प्रोडक्ट के मामले में कौन जीतेगा, कौन विनर होगा, फ्लोरीन। ठीक है, तो जो करेक्ट ऑर्डर आना चाहिए वो क्या आएगा, किस बेसिस पे आएगा, यानी चार्ज वाला फैक्टर। लेकिन यहाँ पे भी एक स्टोरी बनेगी बच्चों, अब इसे भी समझने की कोशिश करेंगे अच्छे से। तो इसमें अगर हम चार्ज के हिसाब से देख रहे हैं तो कौन जीत रहा है, फ्लोरीन। क्योंकि भाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में देखो आप, यहाँ पे पूरा नंबर गिर रहा है, और डिस्टेंस में तो थोड़ा सा बढ़ रहा है, डिस्टेंस 0 पॉइंट कुछ बढ़ रहा है। आप समझ रहे हैं बात को, बिल्कुल भाई देखो कोशिश करो थोड़ी समझने की, अपने दिमाग में फोकस बना के। सो मैं इसे यहाँ से रफ कर दे रहा हूँ जगह बनाने के लिए, जिससे आपको समझ में आ जाए। अब मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ, आपकी समझ में कितना आ रहा है आप यहाँ उस चीज़ को ध्यान में रखें। अच्छा, अब यहाँ पे जो करेक्ट ऑर्डर पाया जाता है एक्सपेरिमेंटली, अब एक्सपेरिमेंटली जो ऑर्डर निकल के आता है यहाँ से डाइपोल मोमेंट का, जो डाइपोल मोमेंट का ऑर्डर निकल के आता है वो निकल के आता है। मैं यहाँ पे अगर बना दूँ बच्चों CH3, आपका CH3Cl, और इसके बाद CH3 फ्लोरीन, फिर यहाँ पे CH3 ब्रोमीन, और इसके बाद आपका नेक्स्ट बचा CH3 आयोडीन। तो बेचारा ऐसा ही है आयोडीन। तो यहाँ पे ऑर्डर आना चाहिए था सबसे ज्यादा किसका होना चाहिए था, फ्लोरीन का। आपके दिमाग में ही चल रहा होगा, मेरे दिमाग में ही चलता था, लेकिन यहाँ पे किसका ज्यादा है, क्लोरीन का निकल के। अब इसके पीछे की भी रीजन ये है कि जो एक्सपेरिमेंटली क्या है, ये फॉर्मूला समझने की कोशिश करो, ये किस चीज पे डिपेंड करे, चार्ज इनटू डिस्टेंस। अब दूसरी बात, एक फैक्टर यहाँ पे इस केस में क्या लग गया, अगर आप ये फैक्टर आपको बुक में भी नहीं बताया गया, लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से। इस बार क्लोरीन ही क्यों जीतता, आपके दिमाग में डाउट बन रहा होगा, आप बुक में पढ़ भी सकते हो क्या लिखा हुआ वहाँ पे, ये आपको मैं समझा दूं कि चार्ज इनटू प्रोडक्ट पे डिपेंड कर रहा है। अब चार्ज तो फ्लोरीन का बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा, अगर आप अच्छे से पढ़ते हो, रीजन क्या है इसका, फ्लोरीन का साइज बहुत ज़्यादा छोटा होता है, बहुत ही ज़्यादा छोटा। तो इसके केस में जो बॉन्ड लेंथ है वो बहुत ज़्यादा शॉर्ट है। और आपको बता दिए भाई, खाली ना तो इससे काम चलने का, ना खाली इससे, दोनों की मल्टीप्लाई से। जैसे ना तो खाली घर जाकर पढ़ने से कुछ होगा, आपका टीचर भी अच्छा होना चाहिए, यानी आप ट्यूशन में जहाँ पे पढ़ते हो, स्कूल में, ट्यूशन का मतलब ये नहीं वैसे वाली ट्यूशन नहीं, ट्यूशन का मतलब है आपका स्कूल, जहाँ पे वहाँ पे भी आपकी अच्छी स्टडी होनी चाहिए, और वैसे भी जब तो मल्टीप्लाई हो गया, आप जीतोगे, फिर आप विनर बन जाओगे। तो वही चीज़ है, इस खेल में पूरे में कौन जीत गया, क्लोरीन का साइज भी ठीक ठाक है इसकी बॉन्ड लेंथ का, और दूसरी बात इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में भी इतना डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे तो बहुत ही ज्यादा आ रहा है डिफरेंस एकदम से, समझ रहे बात को नहीं भाई, बॉन्ड लेंथ। तो आप अगर इनकी जो एक्सपेरिमेंट लिया, अगर फॉर्मूले मल्टीप्लाई करके सोल्व करके देखा गया, साइंटिस्टों ने चेक किया, तो यहाँ पे जो ऑर्डर निकल गया गाइस, ये आपका फाइनल ऑर्डर निकल गया है। और इसका मेन रीजन क्या हो गया, मैं आपका अगर यहाँ पूरा मेन रीजन लिख दूँ तो इसका मेन रीजन क्या है भाई, जो यहाँ पे बॉन्ड लेंथ है बहुत ज्यादा क्या है, स्मॉल क्या है, बॉन्ड लेंथ बहुत ज़्यादा क्या है, स्मॉल है। तो आप पूरा खेल समझ चुके होंगे। जो फाइनल प्रोडक्ट यानी जो मल्टीप्लाई निकल के आती है ज़्यादा, चार्ज इनटू बॉन्ड लेंथ, क्योंकि इसके केस में निकल के आती है ज़्यादा क्लोरीन केस में, क्योंकि क्लोरीन का साइज भी ठीक ठाक है और इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी क्या है, ठीक ठाक है। ठीक है गाइस, तो पूरा सिस्टम आपके समझ में आ चुका होगा। तो फटाक से इसका आप एक जल्दी रिकैप कर सकते हो भाई। जो CX बॉन्ड है यहाँ पे, जो नेचर है CX बॉन्ड, यानी जो कार्बन और हेलो मेंबर के बीच का बॉन्ड है अल्काइल हाइड्राइड के अंदर, वो कैसा होता है आपका, पोलर क्यों होता है, क्योंकि जो आपका हेलो मेंबर है उसका जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी बहुत ज़्यादा होती है गाइस, और इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होने की वजह से अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचता है, तो यहाँ पार्शियली नेगेटिव, उसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाते हैं, डाइपोल बन जाता है। तो आपका पोल जो आपका बॉन्ड हो गया वो कैसा हो गया, पोलर हो गया। और यहाँ पे मैंने आपको इसकी स्ट्रेंथ निकालने का तरीका बता दिया, और ये आपको बिल्कुल अच्छे से समझना है, इसे आप रिकैप करके देखना है, वीडियो को दोबारा से जरूर देखनी है आपको कि भाई पूरा खेल क्या है। यहाँ पे जो एक्सेप्शन होता है मैं आपको बता दूँ, एक्सेप्शन है,
क्योंकि आप सोचोगे बाय ऑर्डर आना चाहिए था, ये इसका ज़्यादा होना चाहिए था, लेकिन जो एक्सेप्शन हो जाते हैं केमिस्ट्री में वही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन के लिए फिर आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसे आपको बिल्कुल अच्छे से देख लेना, जो एक्सेप्शन है वही इंपॉर्टेंट है, केमिस्ट्री का यही रूल है। आप जैसे बचपन से पढ़ते भी आ रहे हो, मरकरी एक ऐसा मेटल बताया जो लिक्विड स्टेट में मरकरी बार बार कोई क्वेश्चन रिपीट होता नहीं, तो आपको यहीं से दिमाग में अपने जोड़ डाल लो कि जो एक्सेप्शन वही इंपॉर्टेंट। तो पूरा आज के हम यहाँ पे पढ़ चुके हैं नेचर ऑफ CX बॉन्ड के बारे में, आपका बॉन्ड कैसा होगा। इसके ऊपर आपने क्या करना है, एनसीईआरटी के जितने क्वेश्चन अपने आप ट्राई करने, अगर आपसे ना ट्राई हो तो मुझे आप बता सकते हैं, उसके ऊपर एक अलग वीडियो बना दूंगा। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे प्रिपरेशन ऑफ हेलोअल्केन्स। हेलोअल्केन्स की वहाँ पे हम प्रिपरेशन पढ़ेंगे एल्कीन से, और मार्कोव-निकोव रूल्स, एंटी मार्कोव-निकोव रूल के बारे में बात करेंगे। तो बाय, लव यू।